अभी काफी दर्द हो रहा है। उठो, उठ जाओगे, उठो। नहीं, दर्द हो रहा है। चलो एक बार कोशिश करो। थोड़ा सा सपोर्ट तो कर। अभी दर्द हो रहा है काफी। थोड़ा सपोर्ट क्या? थोड़ा सा हल्का सा सपोर्ट तो वैसे तो उठ जाऊंगा। करो, हल्का दे दो। लेटो वापिस। लंबी सांस लो, छोड़ो। लंबी सांस लो, छोड़ो। ये काफ़ी अच्छा हो गया। ये रिलैक्स करेगी यहाँ से। बैठो। लंबी सांस लो, छोड़ दो, नीचे जाओ। सांस छोड़ो। कैसा लग रहा है? अब देखना है, गर्दन उठ रही है आपकी, जो पहले नहीं उठ रही थी। उठोगे ना? हाँ हाँ, उठो, अभी थोड़ा दर्द हो रहा है काफी। कोशिश करोगे एक बार। हाँ, पहले उठा पा रहे थे इतनी? नहीं, पहले कितनी उठ रही थी? बिल्कुल भी नहीं उठ रही। ऐसे बाल पकड़ के ऐसे उठा के रखना। उठ के दिखाओ। अच्छा, उस दिन जब आप करा के गए थे, तो जैसे यहाँ पे उठने में आपने देर लगाई थी, तो आपको ठीक कब से लगा जैसे ये आराम से उठ रहे हो? उस दिन से ही ठीक लगा था। उस दिन ज़्यादा तो थोड़ा बहुत पेन हो रहा था, क्योंकि लेकिन यहाँ फिर तब भी नहीं उठ पा रहे थे ना उतनी। नहीं, यहाँ नहीं उठ पा रहा तो था। आप कब उठे थे ट्रीटमेंट के घर बाद? पे गया था, थोड़ा सा रेस्ट किया था मैंने, वो बर्फ से थोड़ी सिकाई करी थी। हाँ। उसके बाद फिर मैंने थोड़ी देर लेट के फिर उठा तो काफ़ी सही था। फिर उसके अगले दिन जो उस दिन काफ़ी मिल और ये गया आप कितने टाइम से ऐसे नहीं उठ पा रहे थे? लगभग नहीं तो 7-8 महीने। 7-8 महीने से ऐसे ही चल रहा था ना? और दवाई वगैरह भी सब कराई होगी? हाँ, दवाई कराई है, एक्सरा कराया था। चलो आज आपका असेसमेंट करते हैं फर्दर। आप यहाँ बैठो। Corrected this rotation, but I want you to treat him today and check Okay. his rotation here. Well, you got good news with this guy. He's going to be corrected in a very short period of time. You gave him relief, Yes. but he's not corrected yet. Yeah. Okay? So both were in opposite rotation. Yeah, he's going this way, he's going this way, he's going that way. Yeah. So Loose. Nice. Loose. excellent. You take care of Alice on the right. सीधा लेटो। Okay, this particular adjustment's going to help his upper cervicals and with brain function. Loose. Okay, good. Very nice. Okay, Most of the segments get cleared out in CT junction. yeah. Okay, one more here. Close your eyes. Loose. That was it. C6. ठीक है, अब आप उठो। खड़े हो गए, चलो। कैसा लग रहा है?
थोड़ा सा मतलब वैसे ही बता दो कि आपने 7 महीने के दौरान क्या क्या करा और taking an interview. Are you done with your filming? I am taking interview. Oh, okay. थोड़ा वैसे ही बता दो आपने क्या क्या करा है इस टाइम के दौरान और तो 7 महीने किस तरह बीते आपके, किस तरह शुरुआत हुई थी इस चीज़ की, कहाँ इलाज कराया। तो मेरे ये जिम के कारण हुआ था और उसके बाद मेरी बहन सबसे पहले मेरे को हॉस्पिटल ले गई थी और हॉस्पिटल में फिर वो उसका एक्सरा भी कराया था, लेकिन उसमें सब नॉर्मल आया था एकदम, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। टेस्ट वगैरह भी कराया था क्योंकि उस समय पूरी नस भी ब्लॉक थी मेरी, मैं चल नहीं पाता था, पैर की पूरी नस ब्लॉक थी तो चल नहीं पाता था। तो मैं दवाई वगैरह ले ली थी तो उससे कोई फ़र्क नहीं दिख रहा था उससे बिल्कुल भी। तो फिर एक भैया ने बोला पहलवान वालों के पास जाने के लिए, तो उनके पास गया काफ़ी बार मैं मसाज कराने, लेकिन उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसके बाद फिर मैंने घर पे ही थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह करना चालू किया, तो पूरा बॉडी तो ठीक हो गया, लेकिन यही हड्डी का प्रॉब्लम रह गया था। फिर उसके बाद मैंने इंस्टाग्राम पे वीडियो देखा, इंस्टाग्राम पे फिर मैं इधर आया। अच्छा एक बात और बताओ, अब यहाँ आके आपको अब क्या बदलाव लग रहा है? जो 7 महीने में आपको था तकलीफ और अभी कितनी बार आपका इलाज हुआ? अभी तक तो काफ़ी बार मैं जा चुका हूँ क्योंकि अचानक से यहाँ पे कितनी बार आए? यहाँ पे फर्स्ट टाइम आया, आज फर्स्ट टाइम आए? सेकंड टाइम, यहाँ पे सेकंड टाइम आया। फर्स्ट टाइम आप कब आए थे? कल आए थे ना फर्स्ट टाइम? परसों आए थे। फर्स्ट टाइम परसों आए थे ना? ठीक है। तो 2 दिन में या जैसे अभी आज का तो आपने अभी फील ही करा है, तो बाद में पता चलेगा जो एक दिन में बदलाव क्या क्या महसूस हो रहा है? एक दिन में तो मेरा पूरा काफ़ी दर्द ख़त्म हो गया था, उठने समय काफ़ी दर्द होता था मेरे को, तो बिल्कुल दर्द एकदम ख़त्म हो गया था मेरा, तो प्रॉब्लम नहीं होती उठते समय, बिल्कुल काफ़ी सही लगा था। लेकिन एक प्रॉब्लम आपने बताई थी कि आपको खड़े होते हुए जो सुबह सो के उठते हो, हाँ जो आज आप बता रहे थे, हाँ हाँ तब तकलीफ होती है। हाँ, काफ़ी दर्द होता है। तो आज जो एडजस्टमेंट हुआ वो आप जाके चेक करना है, मतलब कल आपको सुबह पता चलेगा। तो आज आइसिंग करनी है हमारी, ठीक है। मेन जो ये प्रॉब्लम थी आपकी ये सही हो गई। ठीक है।